ত্রিপুরার বন্যাকে রাষ্ট্রীয় বিপর্যয় হিসেবে ঘোষণা করার আবেদন কেন্দ্রীয় সরকারের প্রতি রেখেছেন বাম সাংসদ তথা সারা ভারত কৃষক সভার সহসভাপতি আজ তিনি কৃষি প্রধান সুনামুরা মহকুমার নলছর ইন্দিরানগর বড়নারায়ণ বেজিমারা প্রভৃতি এলাকা পরিদর্শন করেন কথা বলেন বন্যায় ক্ষতিগ্রস্ত কৃষক ও সাধারণ মানুষের সঙ্গে পরিদর্শনকারী সাংবাদিকদের তিনি বলেছেন এই বন্যায় গোটা ত্রিপুরা রাজ্যে কৃষি জমির ব্যাপক ক্ষতি হয়েছে এতে কৃষক সহ বহু সাধারণ মানুষ সর্বশান্ত হয়ে পড়েছেন তিনি দাবি তোলেন সমস্ত কৃষি জমির ক্ষয়ক্ষতি যথাযথ নিরূপণ করার আদেশ কেন্দ্র সরকার প্রদান করুক এ বিষয়ে তিনি কেন্দ্র সরকারের সঙ্গেও কথা বলবেন বলে জানিয়েছেন পরিদর্শনকালে তার সঙ্গে ছিলেন সংগঠনের সর্বভারতীয় কোষাধ্যক্ষ সহ तथा केरल प्राक्तन विधायक पी, पी कृष्ण प्रसाद राजस्व संपादक पवित्र कौर स्थानीय त्रिपुरा के किसानों के साथ है उनकी जो फसलें नष्ट हुई हैं जान गई है पूरा देश का किसान और जनता अखिल भारतीय किसान सभा उनके साथ है उनकी मदद करेगी लेकिन ये सरकार की केंद्र और राज्य सरकार की सबसे पहली जिम्मेदारी है कि उनका डिटेल सर्वे करके इसको आ, राष्ट्रीय आपदा घोषित करे और केंद्र सरकार इसमें बहुत बड़ी मदद दे राज्य सरकार के पास बहुत बड़ा तो मुंह के मुंह में जीरे के समान चालीस करोड़ रुपया दिया है चालीस करोड़ रुपए से कुछ नहीं होने वाला पंद्रह करोड़ का जबकि नुकसान पंद्रह हजार करोड़ रुपए का नुकसान हुआ है ये तो मोटा आंकलन है डिटेल सर्वे करेंगे तो मैं समझता हूँ पंद्रह हजार करोड़ से भी आगे नुकसान जाएगा और ये तो खेती का क्या है घर जिसके नष्ट हुए हैं हमने देखा है कि पांच पांच फुट पानी घरों में भर गया पूरा सामान उनका तबाह हो गया